कई बार आपने अपने पेट में से एक गुड़-गुड़ की आवाज सुनी होगी। क्या आपने कभी जानने की कोशिश की कि इसका क्या कारण है? या फिर ये कोई बीमारी तो नहीं? आइए जानते हैं कि ये पेट में से आवाज आने के क्या कारण हैं। इसका पहला कारण है भूख लगना। जब आपको भूख लगती है तो आपका ब्रेन सिग्नल देता है आपके स्टमक और इंटेस्टाइन को। आपकी आंतें सिकुड़ती हैं और आपको आवाज आना शुरू होती है। दूसरा इसका कारण होता है आपका खाना पचना। जब आपका खाना डाइजेस्ट होता है तो पेट में प्रेजेंट बहुत सारे एंजाइम्स इसको पचाते हैं, जिसकी वजह से गैस प्रोड्यूस होती है और आपको पेट में आवाज आती है। तीसरा इसका कारण हो सकता है अधिक मात्रा में कार्बोनेटेड ड्रिंक्स लेना। यदि आप बहुत ज्यादा सॉफ्ट ड्रिंक्स या कार्बोनेटेड ड्रिंक्स लेते हैं तो गैस बनती है और उसकी वजह से पेट में आवाज आती है। चौथा इसका कारण हो सकता है फूड इंटॉलरेंस। कुछ लोगों को ग्लूटेन इंटॉलरेंस या लैक्टोज इंटॉलरेंस होता है। अगर वो ऐसे प्रोडक्ट को कंज्यूम करते हैं तब भी पेट में से आवाज आती है। और लास्ट इसका कारण हो सकता है ईसोफेजियल डिजीज, जो कि GERD कहलाती है। जब आपको ये डिजीज होती है तो आपके पेट में गैस बनती है, खाना नहीं पचता है और खाना ऊपर की तरफ आता है। हमने इस सारे कारणों को सुना, लेकिन यदि आपको ये आवाज निरंतर लंबे समय से सुनाई दे रही है तो आपको ईसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज हो सकता है। इससे बचने के लिए केवल एक उपाय करना है और आपको जरूर इसका रिजल्ट मिलेगा। और वो उपाय है, आपको 1 गिलास पानी में 1 चम्मच सौंफ को उबालना है और उसे ठंडा करने के बाद छान के पी लेना है। ऐसा यदि आप 10 दिनों तक करते हैं तो आपको निश्चित ही रूप में आराम मिलेगा। ऐसी ही वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को जरूरतमंद लोगों तक जरूर पहुंचाएं। थैंक यू।